हेलो एवरीवन। कार के हेडलाइट्स डल और येलो हो गए थे। अपने पास क्लीन होते हेडलाइट्स। ये हेडलाइट्स को पूरा देख सकते हैं आप। ओपन कर रहे हैं, गिलास पे पूरा डलनेस आ गया था तो गिलास को पूरा ब्लेड से क्लीन कर रहे। गिलास पे ब्लेड मारने के बाद पेपर से पूरा क्लीन कर रहे हैं। ग्लासेस क्लीन होने के बाद सोल्यूशन से पूरा पेस्ट कर रहे हैं। हेडलाइट्स को देख सकते हैं। आफ्टर रिजल्ट देखिए, बिफोर और आफ्टर में फ़र्क देखिए आपको। विजिट कीजिए मोहम्मद आसिफ एंड सन्स, बहादुरपुरा, हैदराबाद।